शिवांश, शिवांश, क्या हाल चाल है? बढ़िया एकदम। खांसी जुकाम ठीक है तुम्हारा? ठीक है, चलना डॉक्टर के पास आज दोबारा भाप लेने के लिए, ठीक है? शाम को भी सुबह भी। एक दिन भाप लग गया है, 2 दिन और लगेगा। गू गू कर रहा है, गू गू। बच्चों को भाप जरूर दिलाएं सर्दी खांसी होने पे, या घर पे भाप की मशीन है तो भाप दे सकते हैं उससे भी, है ना? नाक जाम हो जाती है बच्चों की सर्दी खांसी में। बड़े आदमी को तो दिक्कत नहीं होती, बच्चों को ज़्यादा दिक्कत होती है ना बाबू? ओ, चलो डॉक्टर के पास। नहीं जाना? फिर मैं ठीक हो गया अब तो। अब मैं नहीं जाऊंगा, है खांसी है। शिवांश, है थक गया। ये हाथ कहाँ चला गया? शिवांश, नींद आ रही है? छींक आ रही है? ठीक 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 ठीक।